ट्रेन इंजन में ब्रेक कैसे लगता है। चलिए इस जटिल प्रक्रिया को सरल रूप से समझते हैं। ये है ब्रेक सिलेंडर, जिसमें हाई प्रेशर हवा इस पाइप से भेजी जाती है। सिलेंडर के अंदर लगा ये पिस्टन हाई प्रेशर गैस द्वारा लगाए फोर्स के कारण बाहर निकलता है, जो इससे जुड़ा लीवर को आगे पुश करता है। लीवर का दूसरा एंड ब्रेक हैंगर से जुड़ा रहता है, जो ब्रेक शू से जुड़ा होता है। यह है ब्रेक शू, जो इस तरह आगे पीछे होता है। जब पिस्टन लीवर को आगे पुश करता है तो ब्रेक हैंगर ब्रेक शू को इंजन के पहिए की तरफ पुश करता है और ब्रेक लग जाती है।